और जब हम हाइड्रोलिक टेपिक चेंज करने जा रहे हैं क्लासिक का, आपको दिखाया जाएगा हाइड्रोलिक टेपिक कैसे चेंज होगा। चेंज करना पड़ेगा।
पिस्टन है ये वाला। इससे अच्छा से बोलिए। ये देखिए ये एक अंदर बाहर हो रहा है, ये नहीं हो रहा है। कहाँ से हो रहा है, इतना दिखाई नहीं